Hello everyone, welcome to Learn English with Hafsa यूट्यूब चैनल। आज की हमारे डिस्कशन का टॉपिक है जॉन कीट्स की सबसे फेमस ऑड ऑन मेलंकली। मेलंकली किसको कहते हैं? मेलंकली का मतलब है उदासी, गम। जॉन कीट्स की ये ऑड एक तरह की नसीहत है। नसीहत किसके लिए? उन लोगों के लिए जो अपनी ज़िंदगी का एक ज़्यादातर हिस्सा गम के साथ गुजार देते हैं। जॉन कीट्स अपनी इस ऑड के ज़रिए लोगों को बताना चाहते हैं कि ज़िंदगी में खुशी और गम का बैलेंस होना ज़रूरी है। अगर हम ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा गम के साथ गुजारेंगे तो हम खुशी को कभी नहीं पा सकेंगे। इसलिए गम का और खुशी का बैलेंस होना ज़रूरी है। जो लोग अपनी ज़िंदगी में ज़्यादातर वक्त गम में डूबे रहते हैं वो कभी भी खुशी को महसूस नहीं कर सकते। जो इंसान गम को पूरी तरह अपना लेता है वही इंसान खुशी को महसूस कर सकता है, क्योंकि गम के साथ ही खुशी है और खुशी के साथ ही गम है। और यही मेन थीम है जॉन कीट्स की इस फेमस ऑड ऑन मेलंकली का। तो चलिए अब इस ऑड ऑन मेलंकली का टेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। नो नो, गो नॉट टू लीथ। नहीं नहीं, लीथ दरिया की तरफ मत जाओ। लीथ एक दरिया को कहा जाता है और कहा जाता है कि जो भी इसके रस को पीता है वो अपनी याददाश्त खो देता है। नीदर ट्विस्ट वॉल्फ्स पेन टाइट रूटेड फॉर इट्स पॉइजनस वाइन। और ना ही वॉल्फ्स पेन की जड़ों को उखाड़ो ताकि तुम इसका जहरीला रस पी सको। नॉर सफ़र दाई पेल फॉरहेड टू बी किस्ड बाई नाइट शेड। और ना ही अपने कमज़ोर जिस्म को एक नाइट शेड पौधे के जहर का आदि बनाओ। रूबी ग्रेप ऑफ पोर्सपाइन। और ना ही इस अंडरवर्ल्ड की क्वीन की शराब को पियो। मेक नॉट योर रोजरी ऑफ योर बेरीज। और ना ही योर बेरीज के नेकलेस बनाकर पहनो। नॉर लेट द बीटल नॉर द डेथ मॉथ बी योर मॉर्नफुल साइकी। ना ही इस मौत के सिंबल बीटल और डेथ मॉथ को अपनी ज़िंदगी का साथी बनाओ। नॉर द डाउनी ऑल अ पार्टनर इन योर सॉरोज मिस्ट्रीज। और ना ही इस रात के परिंदे को अपने इन गम का साथी बनाओ। फॉर शेड टू शेड विल कम टू ड्राउजीली। और अगर तुम इस गम के साथ रहोगे तो यही तुम्हारे साथ हमेशा चलेगा। एंड ड्राउन द वेकफुल एंग्विश ऑफ द सोल। और तुम्हारी रूह को कब्ज़ कर लेगा और तुम इसी गम में डूबे रहोगे हमेशा के लिए। जॉन कीट्स हमें यहाँ कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने आप को इस गम का आदी मत बनाओ। ये गम के साथियों को अपने साथ मत रखो। अगर तुम इनके साथ रहोगे तो तुम इस गम से कभी नहीं निकल सकोगे। ये तुम्हें इस गम के अंदर ही डूबा रखेंगे और तुम हमेशा इसी के साथ रहोगे और कभी भी खुशी को महसूस नहीं कर सकोगे। इसलिए इन गम के साथियों से छुटकारा हासिल करो और इनसे दूर चले जाओ ताकि तुम खुशी को महसूस कर सको। बट वैन द melancholy fit shall fall। और जब उदासी तुम पे छाने लगे, सडन फ्रॉम हेवन लाइक अ वीपिंग क्लाउड। जैसे आसमान से अचानक बादल गरजने लगता है। दैट फॉस्टर्स द ड्रॉप हैरिड फ्लावर्स ऑल। और फिर सारे फूलों को अपने पंजे में ले लेता है। एंड हाइड्स द ग्रीन हिल इन एन अप्रैल श्राउड। और तमाम सब्ज़ार को फॉगी कर देता है। देन ग्लड द सॉरो ऑन अ मॉर्निंग रोज़। फिर सुबह के खिलते हुए गुलाब को देखकर अपना पेट भर लो और अपने इस गम को भूल जाओ। जॉन कीट्स यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जब तुम्हें लगे कि तुम पे उदासी छा गई है या फिर तुम गमगीन हो रहे हो तो फिर उस बरसते हुए बादल को देख लिया करो जो अचानक से उन फूलों पर बरसता है और तुम उन तमाम सब्ज़ार को अपनी लपेट में ले लेता है। तुम सुबह के खिलते हुए गुलाब को देखकर खुश हो जाया करो। और ऑन द रेनबो ऑफ द साल्ट सैंड वेव। या फिर उन समंदर की लहरों से बनते हुए खूबसूरत रंगों को देखकर खुश हो जाया करो। और ऑन द वेल्थ ऑफ गुलाब पेयोनिस। या फिर उन खूबसूरत फूलों को खिलता हुआ देखकर खुश हो जाया करो। और इफ़ द मिस्ट्रेस सम रिच एंगर शोज़। अगर तुम्हारी लेडी तुमसे गुस्सा हो या गुस्सा दिखाने लगे, एम्ब्रेजन हर सॉफ्ट हैंड। तो उसके नरम हाथों को पकड़ लो। एंड लेट हर रेव एंड फीड डीप डीप अपॉन हर प्योरलेस आइज़। तो उसको उसका गुस्सा दिखाने दो और उसकी आंखों में देखते रहो। अब यहाँ पर जॉन कीट्स हमें कह रहे हैं कि अगर तुम उदास हो जाओ तो इस नेचर की खूबसूरती को देख लिया करो। इसको देखकर तुम्हें खुशी महसूस होगी। और अगर तुम्हारी मिस्ट्रेस उदास हो या गुस्से में हो तो उसका गुस्सा
اسے سنانے دو اور اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر اس کی آنکھوں میں کھو جاؤ، اس سے تم خوشی محسوس کرو گے۔ شی ڈویلز ود بیوٹی، اور اداسی خوشی کے ساتھ ہوتی ہے، خوبصورتی کے ساتھ ہوتی ہے۔ بیوٹی دیٹ مسٹ ڈائی، اگر خوشی اکیلی ہو تو یہ مر جائے۔ اینڈ جوائے ہوز ہینڈ از اوور ایٹ ہز لپس بیٹنگ ایٹ یو، اور خوشی تو وہ ہے جو غم میں بدلنے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ این ایکنگ پلیئر نائے، اور ہر وقت خوشی کے ساتھ غم ہے۔ ٹرننگ ٹو پوائزن وائل دا بی ماؤتھ سپس، یہ اسی طرح ہے جیسے بی اپنے پوائزن کو سپ کر رہی ہو۔ اے ان دا ویری ٹیمپل آف ڈیلائٹ، اور ہر دنیا کی ہر خوشی میں غم ہے۔ وائلٹ میلنکلی ایز ہر سوورین شرائن، یہ اس ملکہ کی طرح ہے جو ایک ٹیمپل میں چھپی رہتی ہے۔ The scene of none save him whose strenuous tongue can burst joy's grape against his palate fine، اور جو انسان غم کو پوری طرح سے محسوس کرتا ہے وہی خوشی کے خوبصورتی کو چکھ سکتا ہے۔ His soul shall taste the sadness of her might and be among her cloudy trophies hung، اور جو سیڈنس کو محسوس کرتا ہے وہ ساری زندگی خوشی کے ساتھ رہتا ہے اور پھر اس کو اپنی اس اداسی کو ایک ٹرافی کی طرح اپنی زندگی میں سجا لیتا ہے۔ کتنی خوبصورتی سے جان کیٹس نے ہمیں اس نصیحت کو کیا ہے اس آرٹ کے ذریعے کہ زندگی میں صرف غم کے ساتھ ہی نہ رہیں، خوشیوں کو بھی آنے دیں، اس کا بیلنس رکھیں لائف میں۔ اگر ایک چیز ہوگی تو دوسری کی خوبصورتی کو ہم محسوس نہیں کر پائیں گے، اور اگر دونوں چیزیں ہوں گی تو ہی زندگی خوبصورتی سے گزر پائے گی۔ زندگی میں بیلنس ہونا ضروری ہے، ایک چیز اکیلی کچھ نہیں کرتی، دو چیزوں کا ساتھ ہونا ضروری ہے، یہی ہے غم اور خوشی کا ساتھ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو۔